हम बात करेंगे मिस्टर मौजम एम मलिक से जो कि सीईओ है बीएमए कैपिटल के। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। थैंक यू वेरी मच आपने सीएनबीसी पाकिस्तान के लिए वक्त निकाला। थैंक यू वेरी मच भाई। मौजम साहब, सबसे पहले थोड़ा सा, इससे पहले कि हम ज्यादा आगे चलने बातचीत करने में, थोड़ा सा बीएमए कैपिटल के बारे में बताइए, थोड़े से इसके पस मंजर में नजर डालिए। क्या अचीवमेंट्स रहे हैं आपकी जब से बीएमए का क्याम हुआ? थैंक यू। बीएमए कैपिटल शुरू हुआ था जी 1992 में। इट वाज स्टार्टेड बाय अ ग्रुप ऑफ पीपल दैट गॉट टुगेदर ऑन द कराची स्टॉक एक्सचेंज, namely Ghani Usman, and who I think people know very well, Iqbal, right. Usman, Imran Iqbal, their family, and our family, myself, my brother Mudassar Malik and Farooq Khan. And we basically decided that Pakistan was growing. It was a time in 1992 when the Asian tigers, Korea, Taiwan and all were blossoming. Right. Economically, and Nawaz Sharif government had come in and they were basically cutting all the red tapes, right, to allow industry to blossom and all. So that's the time we basically set up. We've actually contributed and done some interesting stuff in the capital markets. We've been involved in really establishing the template for privatization in Pakistan. Kuch ahem deals pe kisi pe nazar rakhi? The very first transaction that we did was a Kotadu power plant, okay, privatization. Kotadu. And subsequently have done the PTCL GDR, right, which was one of the largest GDR issues out of Pakistan. Okay. And on both occasions had basically helped the Pakistan government with its balance of payment position. Right. So these were exciting transactions. The Kotadu transaction took about 22 months to complete. And we worked with the Wapta Hydroelectric Labor Union, which was about 160,000 strong labor union, right, set up the template, negotiated the terms and conditions post-privatization. So it was a very exciting time for us as youngsters. Okay. And just to be able to come from abroad and come to Pakistan and actually do something for your country was extremely rewarding. I think it was more, we got a lot out of that than the necessarily the money we made. So that's amazing to hear about that. अच्छा मज़म साहब, थोड़ा ये बताएं कि BMA Capital जो है किन किन एरियाज पे फोकस करता है? इन्वेस्टमेंट एडवाइजरी हो गया, एसेट मैनेजमेंट हो गया, इसके अलावा और कहाँ पे, कहाँ कहाँ, किन किन एरियाज में फोकस? BMA Capital जी कवर करता है सारे एस्पेक्ट्स कैपिटल मार्केट के पाकिस्तान में, राइट। उसमें आपकी, हम लोग शुरू किया था, हमने काम विद एक्विटी ट्रेडिंग, राइट, और हम लोग अपने इंस्टीट्यूशनल, रिटेल, इंटरनेशनल क्लाइंट्स को कैटर करते हैं। हम लोग, वी हैव अ वेरी स्ट्रॉन्ग रिसर्च डिपार्टमेंट which does fundamental as well as technical research to provide to our customers to make the right decisions. उसके बाद हम लोगों ने corporate finance का शुरू किया, जिसमें हम लोग privatization, corporate advisory और you know, working with institutions in Pakistan. Right. और alhamdulillah, with the grace of God, we have been awarded Euromoney's 2010 award recently for corporate finance deals. Right. We've also got awards from the banker as well as other various in the last 2-3 years. हम लोग investment banking में भी करते हैं जी, और उसके साथ साथ हम लोगों ने जो asset management में करते हैं, जिसमें हम लोग लोगों के और institutions के पैसे लेके उनको invest करते हैं, जो फर्क products हैं पाकिस्तान की capital market में। इसके साथ हम लोगों ने एक नई company शुरू की है, उसका नाम है BMA Financial Services, जो ज़्यादातर और सारे जो companies हैं उनके funds को distribute करती है। इसके साथ साथ कॉर्पोरेट फाइनेंस और ये जो चीज़ें हैं, इसके साथ हम लोगों ने प्राइमरीली एफर्ट्स किए हैं, जिसमें कि हम लोग पाकिस्तानियों के भी जो मैनेज्ड अकाउंट्स हैं, दिस इज़ मूविंग अ लिटिल बिट टुवर्ड्स, जिसमें आप कह सकते हैं वेल्थ मैनेजमेंट, जिसमें कि हम लोग लोगों के पैसे लेके वो हमें एक ऑप्शन दे देते हैं, जिसमें कि हम लोग जाके उनकी फ़र्क प्रोडक्ट्स में इन्वेस्टमेंट्स करते हैं, जिनमें उनका हमारा फोकस होता है कि सबसे ज़्यादा रिटर्न मिल जाए। सही। आई थिंक मैं वेल्थ मैनेजमेंट डेफिनेटली आपसे थोड़ी बात करना चाहूँगा, मगर अभी सबसे पहले जिस मुद्दे पे मैं बात करना चाहता हूँ वो है कैपिटल मार्केट्स को लेकर, स्टॉक मार्केट्स को लेकर। अभी हाल ही में, बल्कि पिछले चंद रोज में ही जो है, बहुत गहमा गहमी रही है स्टॉक मार्केट में मार्जिन ट्रेडिंग सिस्टम को लेकर। बिल्कुल जी। अभी तक मोडालिटीज क्या है तो सामने आई नहीं है। आई थिंक शायद अगर अब या तो अभी तक तैयार नहीं की हुई है, या अभी तक उन पर कोई फैसला नहीं आया है, या SEC भी शायद जानता है, मगर मजे तो आपको क्या लग रहा है कि MTS किस शक्ल में हमारे सामने आ सकता है? आप क्या एक्सपेक्ट करेंगे? व्हाट could be the modalities of the margin trading system? देखिए जी, आपकी बिल्कुल बात ठीक है कि इसमें गहमा गहमी रही है, और इट्स बीन क्वाइट एक्साइटिंग। द मार्केट भी इंतज़ार कर रही है कि एक मार्जिन ट्रेडिंग प्रोडक्ट आ जाए, वो जिस शक्ल में भी हो वो आए, सो दैट लोग जो हैं अपने आप को लेवरेज करके खरीद सकें। right. जो KSE ने, आपको शायद पता है, उन्होंने अप्रूव करके SECP तक भेजा था। SECP ने अपेरेंटली अभी
कुछ दिन पहले अपने वेबसाइट पे इसके टर्म्स और कंडीशंस डाल दिए हैं और उन्होंने भी एक किस्म का गो अहेड दे दिया है. अब इसके जो कुछ मोडालिटीज हैं वो आयरन आउट हो रहे हैं, एक दो इश्यूज हैं जिनके ऊपर तफसरा हो रहा है. पर मेरा ख्याल है कि जितनी जल्द हम लोग इस चीज़ को निकाल सकेंगे उतना ही आपका कैपिटल मार्केट में, स्टॉक मार्केट में और एक जो हमारे एक किस्म का नेगेटिव रुझान हुआ हुआ है उसमें पॉजिटिविटी आ जाएगी. पॉजिटिविटी आ जाएगी एंड वी आर होपिंग कि स्टॉक मार्केट्स में बहुत जल्द पॉजिटिविटी है. अभी जो मौजूदा स्टॉक मार्केट की सूरत हाल है मौसम साहब, उसको आप कैसे देख रहे हैं? देखिए जी, हम लोगों की पाकिस्तान की जो स्टॉक मार्केट है वो एक बहुत बड़े डिस्काउंट पे ट्रेड कर रही है टू रीजनल मार्केट्स. और ये डिस्काउंट इसलिए भी है बिकॉज हमारी जो पोलिटिकल मुआशरा है, इकोनॉमिक मुआशरा है, जो हमारे रेगुलेटरी मुआशरा है और हमारा जो आजकल फ्लड्स की वजह से ये इतनी नेगेटिविटी फैली हुई है अबाउट पाकिस्तान कि अगर कोई अच्छी इफ देयर इज अ गुड स्टोरी, कॉर्पोरेट स्टोरी, तो इट